नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल घर का फूड में स्वागत है। हम आज कतला फिश करी बनाएंगे, तो चलिए मेरे साथ रेसिपी को शुरू करते हैं। कतला फिश करी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 5 नंबर कतला फिश ली हूँ। इससे पहले हम हल्दी और नमक के साथ मैरिनेट कर लेंगे। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून नमक। इससे अभी हम अच्छे से मैरिनेट करेंगे। अब हम मछली को मैरिनेशन में 15 मिनट रखेंगे। 15 मिनट हो चुका है। मैंने तेल को गरम कर ली है। अभी फिश को मैंने तेल में फ्राई कर लूँगा। फ्राई करने के टाइम आप गैस का फ्लेम को मीडियम रखिए। बीच बीच में हम मछली को टर्न कर लेंगे और अच्छे से डीप फ्राई करेंगे। फिश को मैंने अच्छे से फ्राई कर ली है। अब हम इसे साइड में रखेंगे और मसाला बनाने के लिए कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो चुका है। इसमें पहले हम 2 इलायची और 4 लौंग को डालेंगे। अभी मैं 2 मीडियम साइज प्याज को लंबे से कट कर लिए, इसको डालेंगे। एक मिनट तक प्याज को भूनेंगे। प्याज की कलर थोड़ा गोल्डन ब्राउन आ चुकी है। इसमें हम अदरक का पेस्ट और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। और इसे हम 1 मिनट तक भूनेंगे। इसमें अभी 2 मीडियम साइज टमाटर को मैंने लंबे से कट कर लिए, इसको डालेंगे। और इसमें कुछ स्पाइसेस डालेंगे, जैसे कि हाफ टी स्पून नमक, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, लाल मिर्च हाफ टी स्पून, इसको अभी हम अच्छे से मिक्स करेंगे।
करी में अच्छे कलर आने के लिए हम हाफ टी स्पून कश्मीर लाल मिर्ची डालेंगे और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। मसाले को अच्छे से पकाने के लिए हम इसमें हाफ कप पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला हमारा बन चुका है। इसमें अभी ग्रेवी बनाने के लिए हम पानी ऐड करेंगे। अभी हम फ्राई किया हुआ मछली को डालेंगे। और इसे हम 2 मिनट तक अच्छे से पकाएंगे। हमारा फिश करी में अभी अच्छे से उबल आ चुका है। इसको और थोड़ा मज़ेदार बनाने के लिए हम ऊपर से गरम मसाले को ऐड करेंगे। इससे खुशबू भी बहुत अच्छा आएगा और खाने में बहुत अच्छा लगेगा। फिश करी अभी रेडी है। चलिए हम इसे सर्व करते हैं। ये रेसिपी आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसे बेहतरीन वीडियो आगे देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाना। बाय बाय।